एक शांत से गांव में एक समझदार कुत्ता रहता था। नाम था टोपू। वह हर दिन गांव के बच्चों के साथ खेलता और रात में गांव की रखवाली करता। एक शाम अचानक चीख सुनाई दी। एक छोटा बच्चा कुएं के पास फंस गया था। टोपू तुरंत दौड़ा, भौंक भौंक कर लोगों को बुलाया और अपनी पूंछ से बच्चे का हाथ छूकर उसे संभाला ताकि वह और नीचे न गिरे। गांव वाले आए और बच्चे को सुरक्षित निकाल लिया। सबने टोपू को दुलारते हुए कहा, हमारा गांव इसलिए सुरक्षित है क्योंकि टोपू जागता रहता है।